हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल कोमल गुजर्स लाइफस्टाइल। मैं हूँ कोमल। आज इस वीडियो में मैं काढ़ा की रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। और फ्रेंड्स, अभी जो ये लॉकडाउन चल रहा है तो इसमें हमें जो बाहर का माहौल है इसमें हमें हमारी इम्यून सिस्टम को अच्छा रखने की बहुत ज़रूरत है। हमारी रोग प्रतिकार शक्ति को बढ़ाने की बहुत ज़रूरत है। और काढ़ा बनाने के लिए मैं ये सारी चीज़ें ले रही हूँ। और मैंने लिया है अदरक, आधा इंच अदरक लिया है, दालचीनी, गुड़, लवंग, काली मिर्च और 2 तेज़पत्ता। अभी अगला प्रोसेस ये है, जो ये अदरक, लवंग और काली मिर्च है, हमें इसे दरदरा कूट लेना है। और फ्रेंड्स देखिए, मैंने इसे कूट लिया है, अदरक, लवंग और काली मिर्च को। और अभी अगला प्रोसेस ये है, गैस को हमें सिम पर रखना है। और पतीले में मैंने 2 कप पानी ले लिया है। और ये जो कूटा हुआ अदरक, लवंग और काली मिर्च है, अभी हम ये पानी में ऐड कर देंगे। अभी मैं इसमें दालचीनी ऐड करूँगी और तेज़पत्ता, और एक स्पून की हेल्प से आपको ये अच्छी तरह से मिला लेना है पानी में। और ये काढ़े को आपको करीबन 7 से 8 मिनट अच्छी तरह से उबलने देना है। फ्रेंड्स देखिए, अभी इसमें हल्का सा उबाला आ गया है। फिर से आप एक बार स्पून से मिला दीजिए। और फ्रेंड्स, अभी 7 से 8 मिनट हो गए, अच्छी तरह से उबाला भी आ गया है और ये काढ़ा बन भी चुका है। और अभी जस्ट आप ये जब काढ़ा पूरी तरह से बनने आए तो आप इसमें थोड़ा सा गुड़ ऐड कर दीजिए और आधा मिनट करीबन और इसे उबाल दीजिए। अभी फ्रेंड्स, ये काढ़ा पूरी तरह से बन चुका है। अभी मैं गैस बंद कर दूंगी और अभी आपको इस काढ़े को छान कर लेना है कप में। और फ्रेंड्स देखिए, अभी मैं कप में ये काढ़े को छानने वाली हूँ। और ये जो काढ़ा है ये अभी पीने के लिए तैयार है। हल्का सा थोड़ा ठंडा होने के बाद पीजिए, इतना गर्म मत पीजिए। एंड ट्रस्ट मी, अगर आप इसे पिएंगे तो आपकी रोग प्रतिकार शक्ति है वो भी बढ़ जाएगी। और अगर आपको हल्की सी सर्दी खांसी हो तो वो भी दूर करने में ये काढ़ा हेल्पफुल रहेगा। और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो के नीचे जो लाइक बटन है उसे क्लिक कीजिए। आपके लाइक से मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है नई नई वीडियोस बनाने के लिए। और आप इस रेसिपी को आपके फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स में ज़रूर शेयर करें। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स, बाय, टेक केयर, लव यू ऑल एंड स्टे होम, स्टे सेफ।